मैकेनिक को कॉल की थी तो उन्होंने कॉल भी नहीं उठाई, और ज़ाहिर है कॉल नहीं उठाई तो अभी जो है वो गाड़ी भी नहीं दे सकते हम उनको बनने के लिए। और दूसरा ये है कि दोस्त को कॉल की थी तो वो भी अभी बिजी है तो उसके पास भी नहीं जा सकते मिलने के लिए। अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मोहम्मद शाहिद सिद्दीकी एंड वेलकम बैक टू माय चैनल एंटरटेनमेंट व्लॉग गैंग। अच्छा भाई, आज जो है वो आपको आवाज़ से पता चल रहा होगा, काफ़ी गला वगैरह भी ख़राब है और नज़ला भी बहुत हो रहा है। तबीयत थोड़ी सी डाउन है इसलिए कल भी व्लॉग नहीं आ सका। तो अभी फ़िलहाल ये है कि मैं सोकर अभी उठा हूँ और उसके बाद अभी चलते हैं। अभी मुझे नाश्ता वगैरह करना है, उसके बाद ये है कि नहाऊँ आऊँगा, उसके बाद फिर नहा के आपसे मुलाकात करता हूँ। अच्छा भाई, नहा के अभी मैं फ़्रेश हो गया हूँ और यार आज कुछ करने का तो है नहीं इतना। पूछा मैंने कुछ, तो अभी पहले नमाज़ पढ़ लेते हैं और नमाज के बाद आपसे फिर मिलता हूँ मैं असर की नमाज़ के बाद। अच्छा भाई, नमाज़ वगैरह भी मैंने पढ़ ली थी और अब ये है कि आज कोई इतना ख़ास रूटीन तो है नहीं। तो आज जो है वो मैं अपने एक फ्रेंड से मिलूँगा जिसकी अभी रिसेंटली शादी हुई थी, आपने देखा होगा व्लॉग में पिछले। और उसके अलावा जो है वो गाड़ी भी ख़राब पड़ी हुई है यार, कुछ काम वगैरह थे उसमें वो भी करवाने हैं। तो अभी मैकेनिक को कॉल करते हैं, उसके बाद मैकेनिक को गाड़ी देते हैं और उसके बाद फिर जो है वो रात में अपने फ्रेंड से भी मिलेंगे। तो अभी फ़िलहाल जो है वो भूख भी लग रही है यार, नाश्ता हल्का सा किया था तो देखते हैं अभी कुछ खाने को, फिर उसके बाद जो है वो आपसे मिलते हैं। अच्छा भाई, तो अभी जो है ना वो भूख लग रही थी तो बाहर चलते हैं और समोसा वगैरह पकड़ लेते हैं तो फिर वो खाते हैं फिर। अच्छा भाई, समोसा वगैरह ले लिए थे अभी, तो आप देख सकते हैं अभी ये खाते हैं, अभी चाय वाय पीते हैं, उसके बाद जो है वो गाड़ी बनने देनी है। अच्छा भाई, सीन्स में जो है ना वो है अभी चेंजिंग, और चेंजिंग ये है कि अभी मैकेनिक को कॉल की थी तो उन्होंने कॉल भी नहीं उठाई, और ज़ाहिर है कॉल नहीं उठाई तो अभी जो है वो गाड़ी भी नहीं दे सकते हम उनको बनने के लिए। और दूसरा ये है कि दोस्त को कॉल की थी तो वो भी अभी बिजी है तो उसके पास भी नहीं जा सकते मिलने के लिए। अच्छा भाई, आज जो है वो इतना कुछ करने को था भी नहीं, आज बोर बोर दिन गुजर रहा था, वैसे ही खाना वगैरह भी खा लिया था अभी रात का। तो अभी तो फ्री बैठे हैं, तो देखते हैं अगर कोई चैलेंज वगैरह अगर भाई के साथ कर सका, अगर बच्चों को लेके कहीं कोई आउटिंग के लिए गए तो दिखाऊंगा आपको, वरना फिर अभी दिन को यहीं पर ही एंड करना पड़ेगा आज। अच्छा भाई, तो अभी मैं बाहर आ गया था और यार आवाज़ से आपको पता चल रहा होगा जो है अभी तबीयत वगैरह ख़राब थी तो मैं सोचा यखनी ले लेते हैं, तो यखनी लेने के लिए मैं आ गया हूँ। तो अभी ये है कि यखनी वगैरह लेते हैं, उसके बाद घर चल के पियेंगे और साथ में चलते हुए कुछ चीज़ें वगैरह पकड़ लेंगे। अच्छा भाई, यखनी वगैरह मैं पकड़ ली थी, अब जो है वो कुछ चीज़ें वगैरह ले लेते हैं और फिर घर चल के उसको पकाएंगे। भाई ये 60 वाला लेस पकड़ लेते हैं दो, और ये कि देखते हैं भाई और आगे क्या है, कुरकुरे वगैरह पकड़ लेते हैं। अच्छा भाई, घर आ गया था मैं और अब यखनी वगैरह पीते हैं, जो यखनी पकड़ ली थी। तो ये है कि फिर उसके बाद रात में कुछ जागना वगैरह होता है, एडिटिंग वगैरह करनी होती है और कभी मूवीज़ वगैरह देखनी होती है, इसके लिए मैंने जो है वो कुछ चीज़ें वगैरह भी पकड़नी है, पापड़ शापड़। अच्छा भाई, आज ब्लॉग को यहीं पर ही एंड करते हैं, फिर कल आपसे इंशाल्लाह एक नए ब्लॉग में मुलाकात करेंगे। तब तक के लिए अपना बहुत सारा रखिए ख्याल, मुझे दीजिए इजाज़त। कल मिलते हैं आपसे इंशाल्लाह फिर एक नए ब्लॉग में। अस्सलाम वालेकुम।